भाई ये एक बकरी है, ये मैंने ख़रीदा था। 15 दिन हो गया। इसका टेम्परेचर लो आ रहा है। रास्ते में असल में राजस्थान से मंगवाए थे इसको। तो ये 3 महीने गाभिन थी। एक तो बच्चा भी अबॉर्ट हो गया इसका। लेकिन ये बच्चा तो मर गया, लेकिन ये बकरी सही नहीं हो रही है। इसका टेम्परेचर लो ही आ रहा है, 95 ऐसे आ रहा है, 95 96। एक दिन 100 पहुंचा था। इलाज तो करवा रहे हैं, उसको एंटीबायोटिक भी दिलवा रहे हैं, लेकिन सही नहीं हो रही है। अभी भी देख रहे हैं इसका रोआ खड़ा करके, और इसका अभी टेम्परेचर भी इस टाइम 95 है। देख रहे हैं कितना कांप रही है। तो कुछ इलाज बताइए।